नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो अभ्यास करूया या चॅनलवरती तुमचं स्वागत आहे विद्यार्थी मित्रांनो आपण आज बघा घटक संच कसोटी पहिली दोन हजार चोवीस पंचवीस म्हणजेच घटक चाचणी पहिली आहे बघा ही दोन हजार चोवीस पंचवीसची आत्ता आठवीची विषय हिंदी आहे बघा गुणवीस आहेत तर आपण हे प्रश्नपत्रिका आणि उत्तर सुद्धा बघणार आहोत बघा एक निम्नलिखित पटित पज्ञाश के आधार पर सूचना कृतीय की जे आहे म्हणजे तुम्हाला हा उत्तरा दिलेला आहे आणि त्याखालील प्रश्न सोडवायचे आहेत बघा एक आकृती पूर्ण कि जे आहे बघा मनुष्यमय पशुत्व से भिन्नता दर्शाने वाली बातें बगा मनुष्य में संयम है श्रद्धा है तप, त्याग है दूसरों के सुख दुख के प्रति संवेदना है तैयल दूसरा बगा निम्नलिखित कथन को गद्यांश के घटनाक्रम के अनुसार फिर से लिखे है बगा एक मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न भिन्न है दोन ए अस्त्र शस्त्र क्यों बढ़ रहे हैं तीन नाखून हमारी पशुता के अवशेष हे चार मनुष्य किशोर बढ़ रहा आहे बघा क्रमानुसार घटना क्रमानुसार लिहिलेला आहे तर बघा हे कसं लिहायचं तर उतार्यामध्ये जे पहिल्यांदा वाक्य आलेले असेल ते शोधायचे आणि नंतर लिहायचे बघा पहिल्यांदा आलेलं आहे वाक्य बघा मनुष्य पशुषय किस बातमे भिन्न हे त्यातील दुसरं बघा दुसऱ्यांदा लिहायचा आहे तिसरा आहे बघा दुसऱ्यांदा नाखून हमारी पशुता के अवशेष हे तर तिसऱ्यांदा बघा दुसरं आहे हे अस्त्र शस्त्र असड रहे हे आणि चौथ बघा मनुष्य किस और बड रहा हे चौथ्याला चौथच आहे तर बघा त्यातील तिसरा प्रश्न बघा परिच्छेद मय प्रयुक्त शब्द युग्म मिखे बघा उत्तर बघा त्याच अस्त्र शस्त्र सुख दुःख झगडा टंडा तर बघा झगडा टंटा आणि चार चढ आणि दोडणा तर त्यातील चौथा प्रश्न बघा स्वमत अभिव्यक्ती म्हणजेच स्वमत लिहायचं आहे तुम्हाला याचं उत्तर मनाने लिहायचं असतं आधी मानव कारण सहन विषय पर अपने विचार वीस ते पच्स शब्द मे लिखे तर बघूया आपण याचं उत्तर तर बघा उत्तर याच <coughs> आदिमानव जंगल मे रहते भोजन और भोजन और आश्रय की तलाश में झुंड बनाकर एक स्थान से दुसरे स्थान पर घुमते रहते थे वे लोग पेड़ों के फल फूल या जंगली पौधे पर ही जीवन निर्वाह करते थे यदि कोई भी जानवर मिल मिल जाता तो वे उसका शिकार कर लेते थे ये लोग शाक भाजी या आना नहीं जानते थे जब एक स्थान पर मिलने वाली सभी वस्तुओं को खाकर समाप्त कर देते तो उन्हें भोजन की तलाश में किसी अन्य स्थान पर जाना पड़ता था यदि कहीं गुफाएं होती तो मनुष्य उन्हीं में रहने लगते थे अन्यथा बड़े पेड़ों की पत्ते वाली शाखाओं के बीच अपने लिए शरण स्थान बना लेते थे आदिमानों को दो चीज़ों का भय रहता था मौसम और जंगली जानवर इसलिए उन्हें गुफाओं या पेड़ों की शाखाओं में छिपकर अपनी रक्षा करनी पड़ती थी तैल दूसरा प्रश्न बगा निम्नलिखित पटित पद पड़कर सूचना के अनुसार कृतिया की जे बगा कविता दिखा है तथा पहला बागा प्रश्न कृतिपूर्ण की जे मातृभूमि की विशेषता है तो बगा इसने श्री राम कृष्ण जैसे सपूतों को जन्म दिया है दूसरा बागा समुद्र समुद्र नित्य की पद रज को धोता है समुद्र इसे प्रणाम करता है मात्र भूमि का पुण्य नाम है दूसरा बागा निम्नलिखित शब्द का अर्थ कविता से ढूंढ कर लिखिए एक है जननी माता दोन बागा सिंधु समुद्र निम्नलिखित शब्दों के वचन बदल कर लिखिए तर बदलकर त्यातील चरण चरण माला मालाए तर बघा त्यातील ते चौथा प्रश्न कविता की अंतिम चार पंक्ती का भावार्थ लिखे तर बघा आपण याचं उत्तर बघूया तर बगा उत्तर माता में हर तरह का भेदभाव त्याग कर तेरी सेवा करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि प्रतिदिन तेरा पुण्य नाम ही सुनो और दूसरों को भी सुनाऊ मैं मंत्र के रूप में तेरा ही नाम जपता रहू जिस भी रूप में हो सके मैं तेरे लिए ही समर्पित रहूं मैं अपना तन और मन तेरे लिए बलिदान कर दू प्रश्न तीसरा भागा अम्नलिखित वाक्यों में से वाक्यों में विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखिए इसका फैसला कैसे हो वह सोचने लगा बगा उत्तर दिलेला है लिखेला है वाक्य ब बगा निम्न निम्न शब्दों के लिंग पहचान कर लिखिए एक जगह श्रीलिंग दोन पीपल पुल्लिंग क निम्नलिखित मोहर का अर्थ लिखकर अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए चक्कर में पड जाना दुविधा में पडना में पूछ गए कठीण सवाल के चक्कर में पड गया वच्या जागेवर तुम्ही एखाद्या नाव पण लिहू शकता समीर परीक्षा में पूछे गए कठीण सवाल के चक्कर में पड गया असं पण लिहू शकता प्रश्न निम्नलिखित शब्दों के आधार पर कहानी लिखी ग्रंथालय स्वप्न पहेली आनी कहानी कहानी नेहा एक छोटे से गांव में रहती थी उसने पढ़ने का बहुत शौक था उसे पढ़ने का बहुत शौक था पर गांव में आठवीं कक्षा के बाद कोई स्कूल ही नहीं था उसके माता पिता ने नेहा का शौक देखते हुए उसे आगे पढ़ने के लिए पास के कस्बे में भेजा नया स्कूल नेहा को बहुत अच्छा लगा विशेष रूप से वे विशेष रूप से वहाँ का ग्रंथालय वहाँ हर विषय की ढेरों पुस्तकें थी काज की बड़ी बड़ी अलमारिया में सजी पुस्तकों मानो नेहा को अपनी और बुलाती जब भी अवसर मिलता वह पुस्तकालय के पुस्तकालय के अध्यक्ष की अनुमति लेकर पुस्तक पढ़ने बैठ जाती पुस्तकें पढ़ने की लगन के कारण उसने काफी ज्ञान अर्जित कर लिया था तो अपनी कक्षा में भी प्रथम स्थान पर रहती थी धीरे धीरे स्कूल पढ़ाई पूरी करके महाविद्यालय में पहुंची। अब नेहा एक निया का एक का ही था। अपने गांव के स्कूल में आगे की कक्षाएं बढ़वाना हमेशा इसी दिशा में सोचती रहती जागती आंखों द्वारा देखा गया उसका यह स्वप्न मानो एक पहली था कैसे वह अपना यह सपन पूर्ण कर पाएगी पर कहते हैं ना जहाँ चाह होती है वहाँ राह भी निकल आती है नेहा अपने गांव में सरपंच से मिली और उसने उन्हें इस दिशा में सोचने को विवश किया दूसरी ओर उसने अपने महाविद्यालय की प्राचार्य से भी इस विषय में चर्चा की नेहा का प्रयास रंग लाया प्राचार्य जी के प्रभाव से शिक्षा अधिकारी नेहा के गांव में आए और उनके आये और अनेक लोगों से मिले शीघ्र ही गाव के स्कूल को तक की कक्षाओं कक्षाओं का कक्षाओ की अनुमति मिल गई तर बघा विद्यार्थ्यांनो आपण हा विद्यार्थ्यां आठवीचा हिंदीचा दोन हजार चोवीस पंचवीचा घटक चाचणी पहिलीचा हा आपण पेपर बघितलेला आहे आणि उत्तरे सुद्धा पाहिलेली आहेत तर या चॅनल वर नवीन असाल तर सबस्क्राईब करायला विसरू नका हा हा व्हिडिओ आपल्या मित्रमैत्रिणींना शेअर करा आणि व्हिडिओ पूर्ण बघितल्याबद्दल विद्यार्थी मित्रांनो तुमचे खूप खूप धन्यवाद